ताज्या घडामोडी आणि नवीन बातम्या पाहण्यासाठी आमचं मी साक्षीदार हे चॅनल सबस्क्राईब करा रविवारच्या मुसळधार पावसाचा फटका अनेकांना बसला त्यातच पनवेल तालुक्यातील कोपरोली येथील अरिहंत अरहम सोसायटीच्या पाठीमागील बाजूस असलेल्या कंपाऊंडची भिंत कोसळली त्यामुळे येथील रहिवासी भयभीत झाले आहेत सात जुलै रोजी रविवारच्या पावसामुळे सगळीकडे दाणादाण उडाली नद्या ना नालांना पूर आले होते अनेकांच्या घरांमध्ये पाणी शिरले कोपरोली येथील अरिहंत अरहम सोसायटीच्या पाठीमागून नदीच्या बाजूला असलेले कंपाऊंड भिंत रविवारी सकाळच्या सुमारास कोसळली सकाळी मोठा आवाज झाल्याने रहिवासी त्या ठिकाणी पाहायला गेले यावेळी कंपाऊंड भिंत कोसळल्याचे त्यांच्या लक्षात आले या सोसायटीत जवळपास पाचशे फ्लॅट असून अडीच ते तीन हजार रहिवासी वास्तव्यास आहेत या ठिकाणी नागरिक पाहण्यासाठी गेले असता त्यांना भिंत कोसळल्याचे दिसून आले भिंत कोसळल्याने येथील इमारतींना देखील धोका असल्याचे येथील रहिवाशांनी सांगितले अरिहंत सुपरस्ट्रक्चर लिमिटेड बांधकाम व्यावसायिकाने हे नुकसान आणि कोसळलेली भिंत बांधून द्यावी अशी मागणी येथील रहिवाशांनी केली आहे नमस्कार आज सात जुलै सकाळी साधारणत सहा साडेसहा वाजता सोसायटीमध्ये एक मोठा आवाज आला हे अरिहंत सुपरस्ट्रक्चर लिमिटेड एक फार मोठं नाव आहे मुंबई नवी मुंबई उद्योग क्षेत्रामध्ये बांधकाम क्षेत्रामध्ये अरियन सुपरस्ट्रक्चर लिमिटेड एक फार मोठं नाव आहे आणि त्यांची ही पाचशे सदनिकांची ही एक सोसायटी आहे ग्रहसंस्था आहे आणि इथे माझ्यासारखे जवळपास अजून पाचशे ओनर इथे राहतात आणि आज सकाळी अचानक आमच्या सोसायटीच्या क्लब हाऊसच्या बाजूची जी भिंत आहे त्याच्या पाठीमागे गाडी त्या नदी म्हणून आहे त्या नदीचा प्रवाह अतिप्रवाहाने ही भिंत पूर्णपणे तुटली आणि सुदैवाने त्याच्यामध्ये कुठली जीवितहानी झाली नाही पण त्या घटनेनंतर या बाँड्री वॉलच्या जवळपास असलेले तिन्ही सदनिका आम्ही इमिडिएटली आम्ही स्वयंसेवकांनी सगळ्या लोकांना घरातून बाहेर काढलं आणि त्यांना पूर्णपणे आम्ही दाखदूक होती की अजून काय होईल अजून लोकांना किती त्रास होईल आणि आता म्हणजे काय होईल ते माहीत नाही पाण्याचा प्रभाव वाढत होता सुदैवाने आता थोडंसं पाणी कमी झालेलं आहे पण आमची एक दहा वर्ष झाली या सोसायटीला आमची या फक्त आरिएल सुपरस्ट्रक्चरकडे एवढीच विनंती आहे की त्यांनी आम्हाला असं र रस्त्यावर सोडायला कामा नये कारण प्रत्येक परिवार याला चिंतित आहे की अजून रात्री पाऊस होईल तर काय होईल प्रत्येकाला काळजी आहे त्याच्यामुळे आमची त्यांना विनंती आहे ते फार मोठं नाव आहे आणि ते समजून घेऊन त्याच्यावर काहीतरी तोडगा काढतील आणि आम्हाला इथे व्यवस्थित राहता येईल एवढीच आमची अपेक्षा आहे गटना नंतर, आ, ही घटना घडल्यानंतर त्यांना या संदर्भात काही संपर्क साधला आहे का तो पण ही आमच्यासारखे सगळे व्हॉलंट सेव स्वयंसेवक जे आहेत सोसायटीचे आम्ही सगळ्यात आधी आमच्या सेक्रेटरी चेअरमनना याची कल्पना दिली मॅनेजमेंट कमिटीने इमिडिएटली सगळे एकत्रत येऊन त्यांनी एक आम्हाला जे सांगितलं की आमच्या सेक्रेटरी सा चेअरमन साहेबांनी त्यांना प्रत्यक्ष फोन लावायचा प्रयत्न केला त्यांना मेसेज केला त्यांना ईमेल केला एक लेटर पण पाठवलेला आहे आणि आम्ही आता त्यांची वाट बघतोय आर्यन सुपरस्ट्रक्चरकडनं आम्ही काहीतरी काय रिस्पॉन्स येईल त्याची वाट बघतो आहे आणि अपेक्षा आहे की हे फार मोठे नाव आहे जसं मी आधी सांगितलं आम्हाला त्यांच्याकडून मदत मिळेल आणि आम्हाला इथे व्यवस्थित राहता येईल भविष्यात नमस्कार अरियत अजियत अरहम से बोल रहा हूं। आज सुबह जो है, मैं सिनियर सिटीजन हूं हमारी पूरी उम्र की जो है कमाई हमने जहां लगा दी है घर खरीदने के लिए आज सुबह जो सोसायटी का बाउंड्री वॉल है नदी में पानी आने के कारण वो बाउंड्री वाल जो है गिर गया है और वो कोई छोटा रिपेयर नहीं है कि जो सोसाइटी जो है अपने फंड से करवा ले उसको सोसाइटी मैनेजमेंट जो है सुबह से ही एक्टिव है लेकिन वो नॉर्मल रिपेयर नहीं है वो कोई बड़ा जो बिल्डर है जो इसमें एक्सपर्ट एक्सपर्ट हैं वही करवा सकते हैं तो हमारी जो है गुजारिश है जो अरियंत बिल्डर है उनसे गुजारिश है तो वो आके इसका करें क्योंकि तो अभी रेनी सीजन है अगर उसको नहीं करते हैं तो आगे और जो है नदी जो है उसकी वजह से और उसका होगा वो और आगे एस टी पी प्लांट है आर ओ प्लांट है सोसाइटी को पानी भी पीने को नहीं मिलेगा और हम लोग जो है काफ़ी डरे हुए हैं कि इसका अगर टाइम पर रिपेयर नहीं होता है तो डैमेज जो है बहुत ज़्यादा होगा जैसे आपने कहा सर कि पानी आने से दीवार ढह गई ढह गई तो आप दीवार देखने के बाद आपको क्या लग रहा है कि जो दीवार के जो काम हुई है उसके जो पहले से काम हुई है क्या वो सही ढंग से हो पाई है या नहीं हो पाई पहले जो उन्होंने काम किया है अभी सोसाइटी ज़्यादा पुरानी नहीं है मुश्किल से सा दस साल हुए हैं उसको बना के तो अगर आ, उसको जो है ज़्यादा काम की काम तो किया उन्होंने पर नदी के हिसाब से जैसे करना चाहिए अगर ऐसे काम होता तो दोबारा गिरती नहीं वो क्योंकि दोबार की हाइट ज़्यादा है और ऐसी जगह पे दोबारा बनाने के लिए बिल्डर लोग एक्सपर्ट हैं पर उनको उसके पहले बाहर जो हैं जो लोहे के जो नेट होते हैं उसके अंदर बड़े पत्थर डाल के वो बेड बनाना चाहिए रिबर बेड बना के ताकि जो पानी बाहर से आता है पानी का जो प्रेशर पड़ता है वो उनके ऊपर पड़ेगा और वो दीवार को जो है दीवार के ऊपर प्रेशर कम पड़ेगा और दीवार जल्दी डैमेज नहीं होगी लोगों के बताने के मुताबिक आज वहाँ सुबह मॉर्निंग में बहुत सारे लोग वॉकिंग कर रहे थे तो वॉकिंग करते समय ये दीवार ढही और वो लोगों ने अपनी भाग की जान बचाई तो अगर आज उस घटना कुछ घट जाती इसके जिम्मेदार कौन होता जिम्मेदार तो इसका बिल्डर ही होना चाहिए लोग तो ये सोच के देते हैं कि बड़ा अच्छा बिल्डर है नामी ग्रामी बिल्डर है तो हम जहाँ पे पैसा लगा रहे हैं तो सेफ है ये लोग ये देख के लगाते हैं कि एक अच्छी सोसाइटी में जाते हैं जो अच्छे बिल्डर ने बनाया हुआ है और जो पैसा हम लगा रहे हैं पैसा भी हमारा घर भी सेफ है और वहाँ पे जो फैसिलिटी दी हुई है उसने वो फैसिलिटी यूज करेंगे तो फैमिली भी वहाँ पे सेफ है और अगर पार्क में वॉकिंग करते हुए बच्चे भी कर रहे हैं सीनियर सिटीजन भी हैं लेडीज भी हैं और सडनली कोई चीज़ गिर जाती है तो जो उसका नुकसान होगा तो उसका मतलब वो ठीक नहीं है उसका जो पहले काम किया हुआ है बिल्डिंग नंबर कौन से क्या नंबर कौन से नंबर में रहते हैं सर हाँ मैं ए पच्चीस एक सौ तीन में रहता हूँ मैं पाँच साल से अरियंत आराम सोसाइटी के इसमें रहता हूँ और लगभग हर मानसून में एक पिक्चर ये देखा जाता है कि बारिश बहुत ज़्यादा होने के कारण ये जो रोड सा नहीं, नहीं, नहीं मैं आपसे पूछना चाहता हूँ जैसे आप कितने नंबर आप बताया आपने ए 25, 103, जो, जो मीटर के, मतलब के, के पास ही आपका घर नदी के पास ही मिनिमम से पचास मीटर की दूरी पर है उतना भी नहीं होगा सर पच्चीस चालीस से पचास मीटर की दूरी पकड़े तो अगर आज आपके आपने देखा की हादसे हुए यहाँ पर तो आप क्या चाहते है मैं तो यही रिक्वेस्ट करूंगा अरियंत सुपर स्ट्रक्चर से कि ये जो घटना घटी है ये हमारे को एक आम आदमी के लिए पॉसिबल नहीं है इसको रिपेयर करना इवन पूरी सोसाइटी के लिए भी नहीं है तो मैं इतनी बड़ी ग्रुप और इतने झाचर जी जो उनके ओनर हैं उनसे मैं एक ही रिक्वेस्ट करूंगा कि आप थोड़ी सी सहायता कीजिए सारे लोगों के लिए ताकि हमारी सोसाइटी बच जाए सारे लोगों ने अपनी पूरी जीवन की कमाई यहाँ पर लगाई हुई है और आज सवेरे से सब सारे लोग बच्चे बुजुर्ग औरतें सारे लोग काफ़ी डरे हुए हैं कि कल क्या होगा किसी को मालूम नहीं है और हर घंटे का यही डिस्कशन चालू है कि कल क्या होगा जैसे जैसे बारिश बढ़ रही है कम हो रही है तो सारे लोगों की चिंता काफ़ी हद तक ऊपर नीचे हो रहा है तो आप मोर मेरा मतलब हाथ जोड़ के बिनती निवेदन है कि आप जल्द से जल्द इसके ऊपर एक्शन लें और हम सारे लोगों को इसमें से थोड़ा सा रिलीफ दीजिए क्योंकि आप जो चीज़ कर सकते हो हमारी सोसाइटी उसके लिए आपके लिए आभारी रहे जैसे सभी लोग जानते हैं और सभी लोग कह भी रहे कि नामचीन बिल्डर हैं अगर आपने जैसे वो हादसा आज हुआ है अगर कहने के बाद अगर उनसे आपको कुछ मदद नहीं मिलती है तो आगे आप क्या करेंगे आगे तो फिर हमें पूरी जो सोसाइटी है हमारी 500 फैमिली की हम लोग को बैठ के फिर डिस्कस करना पड़ेगा कि आगे हमको कैसा कानूनी कार्रवाई स्टेप लेना पड़ेगा क्योंकि आज बहुत सारे लोगों का ऐसा भी हो सकता था कि बहुत सारे लोग जान भी गवा सकते थे आज की जो का घटना हुई है तो ये अच्छा हुआ कि ऊपर वाले का शुक्र है भगवान का देन है कि हमारा कुछ हुआ नहीं है किसी को भी और ना हो बट हमारा रिक्वेस्ट यही है, है बिल्डर से कि ये जो घटना आज घटी है इससे हमको तुरंत कार्रवाई करके इसका सोल्यूशन लेना चाहिए ताकि ये जल्द से जल्द हम लोग शांति से रह पाए यहाँ बेटे में जो इतनी बड़ी घटना घटी है उसके बारे में आप क्या जानते हैं और क्या कहें ये पूरी तरीके से बहुत ज़्यादा डेंजरस हो चुका है हमारी फैमिली यहाँ पे रहती है बच्चे हैं खेलने जाते हैं पूरी वॉल टूट चुकी है पानी ऊपर की तरफ आ रहा है जो कि बहुत खतरे से भरा है सो हमारा यही रिक्वेस्ट है कि उसके ऊपर ध्यान दिया जाए तो आज जो कंपाउंड गिरे हुए पूरे आ, मतलब करीबन बीस से पच्चीस मीटर कंपाउंड गिर चुके हैं और आज इसके ज़्यादा अगर बारिश हो गई उसके बाद भी और भी हादसे हो सकते हैं उससे क्या चाहती है आप हम बिल्डर से यही चाहते हैं कि वो उसके ऊपर ध्यान दे, उसका रिपेयर करवाएं